नमस्कार जी, पंजाब इंजीनियर में आपका स्वागत है। कोमल, ये कौन सी मशीन है? ये सर गीली दाल पीसने की मशीन है। अच्छा जी। हाँ, ये पूरी हैवी ड्यूटी मशीन है सर। अच्छा जी। हाँ, इसमें माल कहाँ से जाता है? इसमें माल सर यहाँ से डालेंगे आप, यहाँ अच्छा से माल जी। जाता है सर। अच्छा जी। हाँ यहाँ से ग्राइंडिंग होकर आगे आ हाँ, जाएगा। यहाँ से ग्राइंडिंग होके आ जाता है। ये इसको कम ज़्यादा करने का ये इसमें ऑप्शन दिया हुआ रहता है। अच्छा जी, इसके अंदर पार्ट लगे हैं कम हाँ। ज़्यादा करने के लिए? हाँ, इसके अंदर पार्ट लगे हुए हैं, यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कर सकते हैं आप। अच्छा जी, इसमें क्या क्या काम कर